दोस्तों, मैं सभी को प्रणाम। मैं डॉक्टर लियाकत अली मंसूरी। यूट्यूब पर मेरा न्यूरो पॉइंट नाम से चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज बात करना चाहूँगा ब्रुक्सिज्म, रात में दांतों का कटकटाना, दांतों का पीसना। ये आमतौर पर बच्चों में पाया जाता है। ये दिन भर की जो दिमागी स्थिति है वो रात को प्रकट करता है। दिन में किसी से लड़ गया है या किसी तरह का गुस्सा है तो वो रात में सपने में उसका दिमाग जागा रहता है और वो दांतों को कटकटाने लगता है, पीसने लगता है, गुस्सा जाहिर करता है। इसके दूसरे कारण पेट में कीड़े भी हैं। अगर पेट में कीड़े हैं तो उसकी वजह से भी हैं, या नींद ठीक से नहीं आने की वजह से भी है, या बच्चों को स्कूल में डराया गया हो, या कोई टेंशन हो, या घबराहट हो, या वो किसी एक चीज पर ध्यान ज्यादा रखता हो, या उसके जबड़े ठीक से मिलान नहीं खाते हों, तो ब्रुक्सिज्म नाम की बीमारी होती है। ये इसे बीमारी में नहीं कहेंगे, ये एक व्यवहार में गिनती होती है। इससे आगे जाके क्रैक्ड टूथ सिंड्रोम हो जाता है। इससे दांत घिस जाते हैं। ब्रुक्सिज्म की वजह से क्रैक्ड टूथ सिंड्रोम हो जाता है, यानी कि दांत घिस जाते हैं। ऐसी स्थिति में यूनानी दवाओं का प्रयोग करो। यूनानी दवाओं का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। यूनानी दवाओं का इस्तेमाल करना चाहिए। वो चाहे वो टेंशन हो, चाहे उसके पेट में कीड़े हों, किसी भी तरह का कारण उसे हो सकता है जिससे रात में बच्चों को दांत पीसना पड़ता है या कटकटाना पड़ता है, तो संपर्क करें। मेरे कॉन्टैक्ट नंबर 9414326317 है। यूट्यूब पर जाकर मेरा न्यूरो पॉइंट नाम से चैनल है, उसका लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।